वायरस एक जानलेवा बीमारी होती है, जिसका कोई इलाज नहीं है, सिर्फ़ आपका बचाव ही इसका इलाज है। अगर आपके डॉग को वैक्सीनेशन हुआ है, तो आपके डॉग को पार्को वायरस होने के कम चांसेज़ हैं। इसका सिम्पटम्स जो होते हैं, सबसे पहला सिम्पटम्स होता है आपके डॉग को लूज़ मोशन हो जाएँगे, उसमें ब्लड आने लगेगा। आपके डॉग की भूख लगनी बंद हो जाएगी और आपका डॉग बहुत ज़्यादा सुस्त हो जाएगा। इसमें सिर्फ़ और सिर्फ़ आपको यही करना है कि आपके डॉग को सलाइन चलवानी है और अपने वेट के पास लेके जाना है। जो भी सिम्पटम्स आपके डॉग के अंदर दिखेंगे डॉक्टर्स को, उसी का वो ट्रीटमेंट करेंगे और जिससे आपका डॉग जो स्वस्थ हो जाएगा। आपके डॉग को किसी भी तरह 7 दिन तक ज़िंदा रखना पड़ेगा उनको। 7 दिन अगर आपका डॉग सर्वाइव कर जाता है कैनन पार्गो वायरस में, तो आपका डॉग जो है सही हो जाएगा। बाकी फुल वीडियो के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। आप वहाँ जाके फुल वीडियो मेरी इस टॉपिक के ऊपर देख सकते हैं।